हेलो गाइस। और आज की वीडियो में जो है हम बात करने वाले हैं पीसी बिल्ड इन इंडिया। या तुम अगर पीसी बिल्ड करना चाहते हो, इंडिया में खुद का पीसी बनाना चाहते हो, या पीसी खरीद रहे हो, तुम पीसी लेने की सोच रहे हो, तो तुम्हारा किन बातों को जानना ज़रूरी है और तुम्हें क्या बातें मद्देनज़र रखनी पड़ेंगी। अब देखिए, इसमें हम कुछ बातें हैं जिनको आज हम कवर करेंगे इस डिस्कशन में। पहली बात, तुम्हारा बजट। और तुम कहाँ से, मतलब तुम्हें लेना चाहिए ऑफलाइन या ऑनलाइन। ठीक है। क्या तुम्हें जो कस्टम मेड सीपीयूज आते हैं, मतलब आपको अमेज़ोन या अमेज़ोन जैसी साइट्स पे जो है वो सीपीयू मिल जाएंगे बने बनाए। ठीक है। आपको उनको बिल्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्या आपको वो लेनी चाहिए, या फिर तुमको किसी शोरूम में जाके, किसी ब्रांड के शोरूम में घुस के सीधा डायरेक्ट उससे पीसी परचेस कर लेना चाहिए। तो इन सब के बारे में हम जो है वो बात करने वाले हैं। तो तुम्हें क्या करना चाहिए असल में। ठीक है। देखिए, मेरा सजेशन जो है, पर्सनल सजेशन, वो तो ये रहेगा कि तुम जो है ना खुद का पीसी बिल्ड करो। मतलब किसी शोरूम में मत जाओ, सीधा सीपीयू और कंप्यूटर स्क्रीन और माउस कीबोर्ड वगैरह लेके घर मत आओ तुम। वो अपनी अपनी चॉइस है। या फिर तुम ऐसा भी मत करो कि तुम अमेजोन या किसी साइट से सीधा परचेज कर लो। खुद का पीसी बिल्ड करने में ना तुम्हें फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी, तुम्हें पैसे, तुम्हारी बचत होगी, पैसों की बचत होगी, और तुम्हें जो अपना प्राइस टू का जो परफॉर्मेंस रेशियो मिलेगा ना, प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो, वो काफ़ी अच्छा मिलेगा। मतलब तुम जितना पैसा पेमेंट, जितना तुम अपना खर्चा कर रहे हो उस पीसी में, तुम्हें उसके हिसाब से परफॉर्मेंस अच्छी मिलेगी। ठीक है। तो ये बातें तुम्हारी जाननी ज़रूरी हैं। अब ये कैसे होगा, देखिए, पहली बात तो तुम्हें डिसाइड करना पड़ेगा तुम्हारा बजट कैसा है। अगर देखिए तुम्हारा बजट है 20,000 का, तो तुम गेमिंग कर सकते हो। बेसिक गेमिंग, मैं कहूँगा हाई एंड गेमिंग नहीं, बेसिक गेमिंग वगैरह उसमें कर सकते हो। ठीक है। और अपना मूवी देखना, और सिंपल वर्ड डॉक्यूमेंट वगैरह पे काम करना, और सिंपल जो तुम्हारा बेसिक ब्राउजिंग वगैरह, वो सब तुम कर सकते हो। तुम्हारा बजट जितना आगे बढ़ता जाएगा उतनी तुम्हारी परफॉर्मेंस वगैरह जो है वो बढ़ती जाएगी, गेम्स की स्पेसिफिकेशंस बढ़ती जाएंगी, तुम ज़्यादा हाई एंड गेम्स चला पाओगे, हाई फ्रेम रेट्स पे चला पाओगे, हाइयर सेटिंग्स पे चला पाओगे। ठीक है। और तो ये बात जो है ना वो जानना जरूरी है कि तुम आखिर पीसी बिल्ड कर क्यों रहे हो। तुमने अगर बजट बना लिया 20,000 का, 30,000 का, 40,000 का, 50,000 का, 80,000 का, 1 लाख का, लेकिन तुम्हें करनी सिर्फ बेसिक ब्राउजिंग है, तो यार तुम्हारा 50,000 का बजट बना के कोई फ़ायदा नहीं है। तुम 20,000 का में भी काम चला सकते हो। तुम्हें अगर हाई एंड गेम खेलने हैं और तुम सोच रहे हो 20,000 में मैं खेलूंगा, तो भैया तुम बेसिक गेम ही खेल पाओगे 20,000 में, हाई एंड गेम नहीं खेल पाओगे। तो ये जो है ना मन में क्लियर होना चाहिए। और एक और बात, जब तुम पीसी बिल्ड कर रहे हो तो एक बात मन में क्लियर रखो कि तुम्हें आगे फ्यूचर में करना क्या है अपने पीसी के साथ। कहीं तुम ऐसे तो नहीं है कि अभी काम चलाने के लिए पीसी ले रहे हो, आगे जाके कॉलेज वगैरह में हो जाएगा तो लैपटॉप वगैरह में अपग्रेड कर लोगे और तब कोई हाई एंड लैपटॉप ले लोगे, या फिर अभी सिर्फ बेसिक काम चलाने के लिए स्कूल में हो, और स्कूल में हो तो मतलब इसी काम चलाने के लिए कंप्यूटर ले रहे हो, और कैसा कंप्यूटर लूँ इसलिए ये वीडियो देख रहे हो। तो तुम्हें आखिर फ्यूचर में करना क्या है उससे, क्या पता तुम 1-2 साल के अंदर नया ले लो, क्या पता। वैसे इंडिया में ज़्यादातर मिडिल क्लास फैमिली में ऐसा ही होता है कि 3-4 साल बाद ही बदला जाता है पीसी, वो भी बदला जाता है, नहीं बदला जाता, कभी कभी तो घर में सीधा पड़ा रहता है। ठीक है। तुम्हें देखना है, क्योंकि अपग्रेडेबल ऑप्शंस जो है ना, अब तुम अभी से अपग्रेड का ऑप्शन लेके चलोगे, मान लो तुम्हारे पास अभी पैसे नहीं है, फ्यूचर में तो होंगे। मान लो तुमने अभी ग्राफिक कार्ड नहीं लगाया, लेकिन बाद में भविष्य में जाके क्या तुम लगाओ, तो तुम्हें देखना पड़ेगा ना कि तुम्हें कैसा मदरबोर्ड ले रहे हो। या तुमने अभी एक ग्राफिक कार्ड लगाया, बाद में जाके तुम सोचोगे कि मैं एक और ग्राफिक कार्ड लगाऊंगा, तो तुम्हें ऐसे अपग्रेड ऑप्शंस देखते हुए पीसी लेना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम सीधा दुकान से जाके बोलोगे भैया ये वाला सीपीयू मुझे पसंद आ गया, पैक करके दे दो, तो क्या पता उसमें वो ऑप्शंस ना हो। क्या पता तुम एक ओवर क्लॉकेबल पीसी बिल्ड करना चाहते हो, तो तुम्हें ओवर क्लॉकेबल, सॉरी यार जबान लड़खड़ा जाती है, ओवर क्लॉकेबल तुम्हें पीसी लेना पड़ेगा। मेरा मतलब तुम्हें ओवर क्लॉकेबल सीपीयू तुम्हारा होना चाहिए, ओवर क्लॉकेबल तुम्हारी मदरबोर्ड होना चाहिए। तो क्या पता तुम्हें रैम भी ओवर क्लॉकेबल चाहिए हो, क्या पता तुम्हें ग्राफिक कार्ड भी ओवर क्लॉक करना हो, तो तुम्हें उस हिसाब से कंपेटेबल होना पड़ेगा। तुम्हें ये सब चीज़ें देखनी पड़ेंगी। तो अब जब तुमने ये सब डिसाइड कर ही लिया है कि मैं ऐसा ऐसा करूँगा, ऐसा ऐसा करूँगा, तो तुम कैसे करोगे। या तो तुम ऐसा कर सकते हो कि तुम सारे पार्ट्स वगैरह जो है ना ऑनलाइन लो, घर में तुम्हें पीसी बिल्ड करना आता है, तुम सारे पार्ट जोड़ो अपना सीपीयू के अंदर, कैबिनेट के अंदर सारे पार्ट लगाओ और मॉनिटर से जोड़ो, और बस शुरू पीसी, बस बन गया पीसी। या तुम ऐसा कर सकते हो कि तुम किसी दुकान पे जाके सारे पार्ट्स जो तुम्हें चाहिए उसकी लिस्ट बना के उसको बोलो भैया ये पार्ट्स हैं, इनका पीसी बिल्ड करके मुझे दे दो। ठीक है। तो वो तुम्हें जो है
ऐसा करके दे देगा ऐसे हार्डवेयर की दुकान पे। या तुम ऐसा कर सकते हो कि सारे पार्ट्स ऑनलाइन मंगा लिए, क्योंकि तुम्हें पैसे बचाने हैं अगर, तो ऑनलाइन मंगा लिए सारे पार्ट्स और दुकान में जाके 200 रुपये देकर उसको बोला भैया ये पार्ट्स हैं इनको जोड़ के दे दो। तुम ऐसा कर सकते हो। अगर तुम्हें डर लगता है कि यार कंप्यूटर जैसी सेंसिटिव चीज़ है और कहीं इधर उधर हो गया तो भैया मेरा तो खेल खल्लास कर देंगे पिताजी, तो ऐसा अगर तुम सोचते हो तो तुम कर सकते हो दुकान में जाके। पर मेरा सजेशन ये रहेगा खुद ही करो, क्योंकि काफ़ी वीडियोस यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स वगैरह अवेलेबल हैं, और पहली बार जब करोगे ना तुम्हें कसम से बता रहा हूँ लिटरली चार्ल्स बेबेज वाली फीलिंग आएगी। कसम से चार्ल्स बेबेज वाली फीलिंग आएगी जब तुम पहली बार खुद का पीसी बिल्ड करोगे। दुकान वाला जब देखने में मज़ा आता है दुकान में अगर ऐसा कर रहा है कोई तो, लेकिन जब खुद करोगे ना तो कसम से तुम्हें चार्ल्स बेबेज वाली फीलिंग आएगी। पर अगर तुम्हें गलती की गुंजाइश लगती है कि मेरे से कुछ इधर उधर हो जाएगा, तो यार दुकान में ही करवाओ और देख लो उसे कैसे कर रहा है, अगली बार खुद कर लेना। तो अगर तुम वीडियो एडिटिंग के लिए चाहते हो अगर कोई पीसी बिल्ड करना, तो वीडियो एडिटिंग हाई एंड वीडियो एडिटिंग वगैरह तुम्हें करनी है, तुम कोई कंटेंट क्रिएटर, तो भैया तुम्हें बजट तो थोड़ा बहुत बढ़ाना पड़ेगा। और मैं सजेशन ये दूंगा कि तुम कोई ऐसा प्रोसेसर लो जिसमें कोर्स काउंट जो है ज़्यादा हो। कोर्स काउंट अगर तुम कोर काउंट उसमें अगर ज़्यादा होगा तो तुम्हें अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी वीडियो एडिटिंग में। और अगर तुम गेमिंग हो तो तुम बेसिक डुअल कोर प्रोसेसर क्वाड कोर प्रोसेसर के साथ जा सकते हो, अगर तुम्हें सिर्फ गेमिंग करनी है कोई ज़्यादा वीडियो एडिटिंग वगैरह नहीं करनी है तो। ठीक है, तो ये है मामूली बातें, और तुम्हें फ्यूचर प्लानिंग करके चलनी पड़ेगी। ये जो है ना वो बहुत सी है, बजट डिसाइड ज़रूर करना पड़ेगा, क्योंकि अगर बजट डिसाइडेड नहीं है ना तो बाद में जाके ना बहुत प्रॉब्लम आती है, क्योंकि पसंद कुछ आता है और कुछ। और अगर तुम ओवरक्लॉकेबल पीसी बिल्ड करना चाहते हो ना, कि ओवरक्लॉकेबल, अगर किसी को ओवरक्लॉक का मतलब नहीं पता तो मैं सिंपल भाषा में बस इतना बताऊंगा। वैसे मैंने ओवरक्लॉक की वीडियो बनाई है, ऊपर लिंक दिया है उसे देख लो। ओवरक्लॉक का मतलब सिंपल होता है कि तुम थोड़ा बहुत कुछ सॉफ्टवेयर वगैरह से या किसी से तुम सिंपल अपने सीपीयू की परफॉर्मेंस बढ़ा दो। अब तुम्हें ओवरक्लॉकेबल पीसी बिल्ड करना है तो तुम्हें उसके हिसाब से बजट डिसाइड करना पड़ेगा। तो इसके लिए यार ओवरक्लॉक वाली मेरी वीडियो देखो। ओवरक्लॉकेबल जो पीसी है अगर तुम इंटेल के साथ बिल्ड करते हो तो थोड़ा महंगा बैठता है, लेकिन अगर तुम राइजन के साथ ओवरक्लॉकेबल पीसी बिल्ड करते हो तो तुम्हें सस्ता बैठता है, क्योंकि राइजन की जो है सारे प्रोसेसर, अगर तुम राइजन 357 देखते हो ना तो सारे प्रोसेसर ओवरक्लॉकेबल हैं। उनके साथ जो मदरबोर्ड कंपेटेबल आते हैं वो ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट करते हैं। तो मैं तो राइजन को सपोर्ट करूँगा अगर तुम बजट में बनाना चाहते हो तो बाकी अगर कोई शंका शुंका रह जाती है मन में, कोई भी दिक्कत है तो कमेंट करो। बाय बाय।